घिसेगा तो ये घिसने का नहीं और चूते यार लोहे का डलवा ले। गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम जा रहे हैं अपनी R15 में जो है न्यू टायर लगवाने। तो अभी हम आए हिमाचल से और ब्लॉग किया है मैंने अभी बीच से स्टार्ट। चलते हैं फटाफट से और बाइक के टायर चेंज करवाते हैं। इसके टायर की हालत जो है बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। और अपनी बाइक में लगा है एक्वापॉविक फुल सिस्टम। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं आज का ब्लॉग और आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है आज की वीडियो में। ऐसा बहुत लाउड हो रही बाइक, बहुत ज़्यादा। पैरों में दर्द होगी भाई, बहुत दूर से बाइक चला के ला रहा आज। देखो हाथ कैसे हो गए लाल। ये है R15 लेने का नतीजा दोस्तों। पहुंच गए हैं भाई विकास नगर और यहाँ पे जो है डाकपत्थर चौक पे है टायर की दुकान। ये रही ये टायर चाहिए। टायर नहीं, हमें 150 110 चाहिए। 150 हाँ 150 और 110। 140 बोल कैसा चाहिए? ये दोनों 140 है। ये दोनों 140, ये 150 है। हैं? हाँ 5 साल की। क्या बोला तूने? घिसेगा तो ये घिसने का नहीं और चूते यार लोहे का डलवा ले। तो गाइस देखो टायर की हालत कुछ। और भाई हम करवा रहे हैं टायर को जो है मतलब लेके जा रहे हैं, यहाँ नहीं डलवाएंगे इसको। हम पहले जो है बर्न आउट मार के फोड़ेंगे, उसके बाद जो है नई टायर डलेंगे इसमें। पहले फोड़ेंगे बर्न आउट मार के टायर, उसके बाद इसमें जो है नए टायर इंस्टॉल करवाएंगे। भाई साउंड चेक करो भाई साहब, क्या भयंकर आवाज आ रही। आ चुके हैं अपनी एमटी पर। और भाई देखो भाई टायर कैसा लग रहा, खतरनाक टायर डल चुके हैं। और भाई वीडियो इसलिए नहीं बन पाई बीच में क्योंकि गोप्रो की बैटरी जो है डाउन हो चुकी थी। तो एक बर्न आउट की क्लिप है जो मैं बीच में डाल दूंगा। करते हैं इस वीडियो को यहीं पर एंड। और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना। बाकी मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।